चारों तरफ वो खुशियों की लहर हर तरफ चलता गुणगान रहे, बरसे असीम अनुकंपा ईश्वर की आप सभी के होठों पे सदा मुस्कान रहे। चलो फिर से वो नजारा याद कर ले, शहीदों के दिल की वो ज्वाला याद कर ले, जिसमें बहकर आजादी पहुंची थी किनारे पे, बलिदानियों के खून की वो धारा याद कर ले। सुप्रभात परम आदरणीय पटना वुमेन्स कॉलेज की प्राचार्य महोदया डॉक्टर सिस्टर एम रश्मि एसी, उपप्राचार्य महोदया सिस्टर एम तनीषा एसी, सभी सिस्टर्स, शिक्षकगण, शिक्षकेतर, दर्शकगण एवं मेरे प्यारे दोस्तों, मैं नेहा प्रियदर्शनी आप सभी का 75वें स्वाधीनता दिवस समारोह के पावन मंगल मेला में हार्दिक अभिनंदन करती। आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जिसने दुनिया भर में हिंदुस्तान की बढ़ाई शान, जिसने दुनिया भर में हिंदुस्तान की बढ़ाई शान, नमन है उस गुरु को लिखा जिसने भारत माँ का राष्ट्र गान। अतः आप सभी से अनुरोध है, कृपया राष्ट्र गान के लिए खड़े हो जाए। जन गण मन अधिनायक जय हिंद, भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा, द्राविड़ उत्कल वंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा, उच्चल जलधि तरंगा, तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे, गाहे तव जय गाथा, जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। Dear students, staff and fellow Indians, today we celebrate the 75th Independence Day of our great nation. On this historic and joyous occasion, I extend my greetings and good wishes to all of you and pray for peace, progress and prosperity. We are all well aware that India achieved its freedom through great sacrifice, courage, loyalty and resilience. We are all indebted to our national heroes from all sections of the society who made this country what it is today. Our diversity is our greatest strength. We need to work together to build a resilient and peaceful nation. Let us not forget the sacrifices made by our freedom fighters towards our country. 75 years ago, in 1947, India achieved freedom after a long struggle and sacrifice. But as we know, the struggle continues even today, taking various forms such as poverty, illiteracy, religious intolerance, corruption, environmental degradation, and the list goes on. On this 75th Independence Day, the excitement of unfurling and saluting the tricolor is unparalleled for all of us Indians. Surely, the past 74 years have been momentous. Despite serious challenges on varied fronts, natural calamities, the pandemic, and several attacks on the territorial integrity of India, we have been able to keep the flame of democracy burning brighter with each passing season. We are proud to be citizens of a free country, having the largest democracy in the world. We as a nation owe much to the valiant freedom fighters who fought relentlessly to achieve their dream of having a free India. Let us remember that freedom is for all, unmindful of religion, caste,
and culture. No doubt, we as a nation are going through a very difficult phase in our lives. A small unseen virus has disrupted our normal life. However, it has also taught us that the global community is but one family. The entire humanity was forced to put aside their differences to fight the virus and collaborate to save the planet Earth. The virus, as we know, did not recognize any division or class, religion or color created by we humans. Our doctors, nurses and other paramedical staff worked day and night around the clock to serve the patients. They went beyond their duties and risked their own lives to save those infected by the virus. Hundreds of them sacrificed their lives to save the other. Today, let us salute these national warriors of our country. Our commendations and salutations are also for our heroes at Tokyo Olympics 2020 for their great achievements in the field of sports. Despite COVID-19 pandemic and its effect on some of our heroes in the Olympics 2020, we saw sterling performances in Tokyo, winning 7 medals for our country, amassing their highest ever medal tally. We are also proud that the first medal in the Olympics 2020 was won by a female cadet. So we are achievers in every field, be it sports or any other field. My dear students, you are the future of our country. You have to carry forward what you have been given. And as responsible citizens, we all need to create a better world. A world free of terror, poverty, disease, ignorance and inequality. Our country is young. With the 34% of its population being youth, there is a kind of resurgence in the country in every field. We must believe that we are second to none. The world looks up to us, especially in science and technology. Patna Women's College has always upheld the values of honesty, integrity and patriotism. Let us be that tree which has deep roots in education and empowerment of women, spreading its branches to the society through social responsibility and inclusive education, compassion and integrity in our approach. We are on the road to progress in every field. We have advanced in technology and in the recent times in the health sector, introducing to the world vaccine for COVID-19. We have a rich heritage ingrained in our diverse culture, ancient wisdom and spirituality. This plurality makes us unique and strong as one nation. Mahatma Gandhi, the father of our nation, dreamt of a country where all communities live in peace and harmony. I am sure you too have certain dreams for yourself and for our country. Let us dream of a country where strength is respected and not power, where tolerance is appreciated and empathy is practiced, where hunger is a weapon and not a condition, where development is not displacement, where oppression is unjust and disparity is evil, where hope is our strength and freedom is real, where humanity is more important than caste, religion, culture or boundaries, where accumulation of wealth is greed and equality is tangible, where happiness is universal and justice inclusive, where religion lies in its fundamentals, not with the fundamentalists, where the saffron, white and green belong equally to the flag, where imagination is free, where diversity is celebrated, where change is beautiful, where knowledge is free, where cleanliness is next to godliness, where everyone breathes fresh air in a green environment. Into that heaven of freedom, my father, let
my country awake. Let us pledge to keep our flag flying high. Jai Hind. आपके इन बहुमूल्य एवं प्रेरणादायी शब्दों के लिए धन्यवाद सिस्टर। मैं मुस्लिम हूँ तो हिंदू है दोनों इंसान, लाभ है तेरी गीता पढ़ लो तू पढ़ ले मेरा कुरान। इस स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर है बस एक ही अरमान, एक थाली में खाए सारा हिंदुस्तान। अतः कुछ इन्हीं तरह के मूल्यों को लेकर प्रस्तुत है पटना वुमेन्स कॉलेज की छात्राओं द्वारा समूह गान, जिसका शीर्षक है वतन। करेंसी पे बापू की फोटो, लाल किले पे तिरंगा, सड़क पे भारत माता की जय और स्कूल में विंध्य हिमाचल यमुना गंगा। क्या सिर्फ इतनी आजादी काफी है? क्या सिर्फ इतनी सी आजादी के लिए वो जनेयू धारी अकेला ब्रिटिश फौज से लड़ गया था? क्या सिर्फ इतनी सी आजादी के लिए वो 23 साल का सरदार रंग दे बसंती कहकर फांसी चढ़ गया था? क्या सिर्फ डेढ़ गज कपड़े के लिए नेताजी ने हिटलर को आंख दिखाई थी? और क्या सिर्फ नोट पे छपने के लिए बापू ने सीने पे गोली खाई थी? बहुत आंसू बहा लिए वीर गाथाओं पर, बहुत मेले लगा लिए शहीदों की चिताओं पर, अब आगे बढ़ना होगा। वी द पीपल ऑफ इंडिया वाला पन्ना दोबारा पलटना होगा और समझना होगा कि आजादी का मतलब जहां जहां फ्रीडम लिखा है वो सारे शब्दकोश व्यर्थ हैं। देश में आजादी के केवल एक या दो नहीं बल्कि 135 करोड़ अर्थ हैं। माथे पे तेरे चांद का टीका, खिलाएंगे।
ही प्राचीन, सूर्य जैसा ही तेजस्वी और आकाश जैसा ही विशाल, ज्ञान विज्ञान और समृद्धि से सजा, शौर्य आध्यात्म और कलाकारी से झलकता हमारे देश का इतिहास रहा है। अतः आज उन वीरों की वीर गति के त्योहार का दिन है, आइए याद करें उन्हें जो लौट के घर न आए। मैं आमंत्रित करती हूँ राजनीति विज्ञान विभाग का अध्यक्ष डॉक्टर विनीता प्रियदर्शी को उनकी स्वागत संबोधन के लिए। ना जियो धर्म के नाम पर, ना मरो धर्म के नाम पर, ना जियो धर्म के नाम पर, ना मरो धर्म के नाम पर। इंसानियत है धर्म वतन का, बस जियो वतन के नाम पर। परम आदरणीय प्राचार्य महोदया डॉक्टर सिस्टर एम रश्मि एसी, उप प्राचार्य महोदया सिस्टर एम तनिषा एसी, शिक्षकगण, शिक्षकेतर एवं मेरी प्यारी छात्राओं, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। मैं डॉक्टर विनीता प्रियदर्शी, विभागाध्यक्ष राजनीति शास्त्र विभाग पटना वुमेन्स कॉलेज परिवार की ओर से भारत के 75वें स्वतंत्रता दिवस समारोह में आप सभी का स्वागत करती हूँ। 15 अगस्त 1947, भारतीय इतिहास का वह स्वर्णिम दिन जब हमें अंग्रेजों की 200 वर्षों की गुलामी से मुक्ति मिली। आज़ादी का यह सफर वीरों के संघर्ष और बलिदानों की गाथा है। मैं नमन करती हूँ उन सभी स्वतंत्रता सेनानियों का जिन्होंने हंसते हंसते अपने प्राणों को न्यौछावर कर दिया ताकि भारत की आने वाली नस्लें खुली हवा में सांस ले सके। भारत का स्वतंत्रता दिवस सिर्फ अंग्रेजों से प्राप्त आज़ादी को नहीं दर्शाता है, बल्कि यह हमारे देश के उस गौरव का भी परिचायक है जिसमें लोगों ने साथ मिलकर सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलते हुए आज़ादी जैसे चुनौतीपूर्ण लक्ष्य को प्राप्त किया। आज़ादी के इन 75 वर्षों में भारत ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा है, हम सदैव ही प्रगति की ओर अग्रसित रहे हैं। भारत हमेशा से ही समृद्ध राष्ट्र रहा है। प्राचीन काल से ही भारत आयुर्वेद और विज्ञान के क्षेत्र में शीर्ष पर रहा है। आज़ादी के बाद हमने विज्ञान, प्रौद्योगिकी, दूरसंचार, हरित क्रांति और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी जैसे क्षेत्रों में भी सफलता के नए आयाम को छुआ है। भारत एक परमाणु शक्ति तो है ही, साथ ही में सैन्य शक्ति के मामले में भी हम दुनिया के 5 सबसे शक्तिशाली देशों में से एक है। परंतु इन सब से परे भारत की एक अलग एवं अनोखी पहचान है, वह है अनेकता में एकता। हमारा भारत एक बहु सांस्कृतिक और बहुभाषी देश है। वसुधैव कुटुंबकम हमारी पहचान है। मैं यह नहीं कहती कि भारत में चुनौतियां नहीं हैं, यहाँ समस्याएं नहीं हैं। गरीबी, अशिक्षा, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, सांप्रदायिकता जैसी कई चुनौतियां भारत को अंदर से खोखला कर रही हैं। परंतु मैं आपसे पूछती हूँ, क्या इसके लिए दोषी सिर्फ भारत की राजनीति है? आज देशभक्ति राष्ट्र के दो पर्वों में सिमट कर रह गई है। आज भारतीयों का खून बस अगस्त और जनवरी के महीने में ही खौलता है। आज़ादी मिलने से पहले आज़ादी का जो अर्थ था इस काल में वह नहीं है। बदलते परिवेश में आज़ादी के मायने भी बदल चुके हैं। गरीब व्यक्ति के लिए आज़ादी का अर्थ गरीबी से मुक्ति है। अशिक्षित व्यक्ति के लिए आज़ादी का अर्थ अशिक्षा से मुक्ति है। वैसे ही सभी व्यक्तियों और वर्गों के लिए आज़ादी के मायने पृथक पृथक हैं। परंतु यह सभी मायने आज़ादी को भौतिकता तक ही सीमित कर देते हैं। दरअसल मनुष्य स्वतंत्र तब कहलाता है जब वह मन और सोच से आज़ाद होता है। आज़ाद
मतलब केवल अधिकारों के मांग के नाम पर उग्र प्रदर्शन करना मात्र नहीं है, बल्कि कर्तव्यों के प्रति भी सकारात्मक भूमिका निभाना है। नेताओं को कोसना ही नहीं है, बल्कि सही और ईमानदार व्यक्ति का सक्रिय मतदाता बनकर चुनाव करना भी है। क्या हमने कभी सोचा है कि भारत आज देश का करोड़ों रुपया नमामि गंगे और स्वच्छ भारत अभियान पर क्यों खर्च करना पड़ रहा है? किसके कारण यह सब हो रहा है? आजादी का अर्थ सिर्फ राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं होती, ना ही आजादी की लड़ाई सिर्फ सीमा पर खड़े होकर गोली खाकर ही जीती जा सकती। आजादी का अर्थ अपने स्तर पर छोटे छोटे बदलाव करना भी है। गांधी जी ने कहा था, किसी भी देश का भविष्य इस बात पर निर्भर करता है कि वहां के नागरिक वर्तमान में क्या करते हैं। मेरी प्यारी छात्राओं, इस देश का भविष्य आपके हाथों में है। आपका धैर्य एवं सतत प्रयास ही भारत को बुलंदियों पर ले जा सकता है। विगत 2 वर्षों से भारत और पूरा विश्व कोरोना महामारी से जंग लड़ रहा है। इस भीषण लड़ाई में भारत ने अपने कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए दूसरे राष्ट्रों की तरफ जो मदद का हाथ बढ़ाया है वह सराहनीय है। हमारे वैज्ञानिकों ने कोरोना वैक्सीन का इजाद कर आत्मनिर्भर भारत की जो मिसाल कायम की है वो काबिले तारीफ है। अब बारी हमारी है, तो चलिए स्वतंत्रता दिवस की इस पावन बेला पर करें हम राष्ट्र के प्रति अपने वास्तविक मूल्यों की पहचान, राष्ट्र के प्रति अपनी प्रतिबद्धताओं को पहचानें और यह संकल्प लें कि हम देश में व्याप्त हर चुनौतियों एवं कठिनाइयों का सामना एकजुट होकर करेंगे। मैं आह्वान करती हूँ देश की युवाओं का, उठो जागो, भारत को विश्व गुरु बनाने में अपनी भूमिका को पहचानो, यथासंभव योगदान दो ताकि भारत पुनः सोने की चिड़िया का खिताब प्राप्त कर सके। अंत में मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए बस इतना ही कहना चाहूंगी कि भरा नहीं जो भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, भरा नहीं जो भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, वह हृदय नहीं पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद मैम आपके इन प्रेरणादायी शब्दों से हमें अनुप्रेरित करने के लिए और हमेशा सही पथ प्रदर्शन कराने के लिए। इतनी सी बात हवाओं को बताए रखना रोशनी होगी, चिरागों को जलाए रखना लहू दे करती है हिफाजत जिसकी हमने, उस गौरव को हमेशा दिल में बसाए रखना। अब हम आगे बढ़ते हैं इस कार्यक्रम की अंतिम प्रस्तुति की ओर, जिसके माध्यम से हम नमन करते हैं उन महान देवता समान महापुरुषों को जिनके अथक प्रयासों से हमें संप्रभु धर्मनिरपेक्ष जैसा संविधान मिला। तो प्रस्तुत है आप सभी के समक्ष नृत्य नाटिका जिसका शीर्षक है स्वराज। जयतु जयतु भारतम्, जयतु जयतु भारतम्, विश्व प्रेम की बाढ़ चदरिया जगा हुआ भारत। विश्व प्रेम की ओढ़ चदरिया, विश्व प्रेम की ओढ़ चदरिया, सच्चे सुर में गाता है एक सुरीली आशा।
विश्व प्रेमीर चादर ढेके शुद्धिर शूरे गाथाए सिंधमिळ्वानिल पुदिय पुन्विडियिल आयिरम आलवन तोर्विडुदे विश्व प्रेमाचीयोडुल चादर खयासुरानी गाथाए एक सुरीने आशा नईने सूरज नमो गाड़े जे जागा हुआ भारत है ये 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 जेतु जेतु भारतम जेतु जेतु भारतम वसुदैव कुटुंबकम प्राण मेरा तू ही मेरा मन बस तू ही है प्रेम मेरा पहला और प्रथम धर्मधात्री कर्मधात्री जन्मधात्री कई मानवणु वो धार पोसी अंकित मौता सुरनेक स्वरनेक एक है धड़कन शब्द सारे भाव सारे है तुझे अर्पण सर्व तेरे कोई तड़कन ಭಕ್ತಮೂರು ಶ್ರದ್ಧಮೂರು ತೂ ಮತೆ ಅರ್ಪಣ ಪ್ರೇಮ ಕಾ ಮೃದಂಗ ರಂಗ ಏಕತಾ ಕತೂ ಯುಗ ಯುಗ ಏಕ ಛಂದ ಸಾಧನಾ ಕತೂ ಎಲ್ಲ ಬಣ್ಣ ಸೇರಿ ಮಿಡಿವ ಪ್ರೇಮ ನಾದನಿ ಯುಗ ಯುಗಗಳ ಸಾಧನೆಯ ಶಿಖರ ನಾದನಿ ತೇರಿ ಶಾನ ತೂ ಮಹಾನ್ ಜ್ಯೋತಿ ತೂ ಕಿರಣ್ ಪವನ್ ಪವನ್ ಗಗನ್ ಗಗನ್ ಕರೆ ತುಜೇ ನಮನ್ ಅಭಿಮಾನ जागल हमार भारत है ये जागे उठो भारत सजो हर जागृत हम भारत कारी इंडिया बगर बिको जय जय भारत जय जय भारत वसुदैव कुटुंबकम भारतम जय जय भारत अंधकार को जीते मन यही प्रार्थना करता भारत विजयी भव मानव जीवन विश्व प्रेम की ओर चढ़ प्रेम की ओर जनरिया हमारा देश भारत न जाने कितने धर्म कितनी संप्रदायें कितनी भाषाओं को अपने में समेटे हुए हैं। 15 अगस्त आज के ही दिन हम इसकी आज़ादी का दिवस हर वर्ष मनाते हैं। देश से अंग्रेज़ों की हुकूमत गए हुए 75 साल तो हो गए हैं, लेकिन सही मायने में आज़ादी आज तक नहीं मिल पाई। क्यों है देश की आज इतनी बुरी हालत?
क्या हालत इतने खराब हो गए हैं कि अब सुधार नहीं सकते? क्या इस मर्ज का कोई इलाज नहीं? हाँ है, और सिर्फ इलाज ही नहीं, पक्का और ठोस इलाज है, वो है गांधी जी। किसी भी आदमी की कहानी एक ही बार में पूरी तरह नहीं कही जा सकती। फिर गांधी जी की जीवन गाथा, वो तो पूरे देश और उसकी आजादी के संघर्ष का इतिहास है। उसके साथ जुड़ी हर घटनाओं और व्यक्ति के साथ थोड़े से समय में पूरा न्याय कर पाना संभव नहीं। संभव है ईमानदारी से उनके जीवन की विचारधाराओं के तत्व को दर्शा सके, अपना सके, लोगों के मन और आत्मा तक पहुंचा सके। महात्मा गांधी जी, जिन्हें हम प्यार से बापू कहते हैं, भारतीय स्वतंत्र संग्राम के सबसे प्रमुख नेताओं में से एक हैं। उन्होंने सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलते हुए देश की 200 वर्षों की पराधीनता के बाद आजादी दिलाई। वो केवल एक नेता ही नहीं, बल्कि एक निष्काम कर्मयोगी तथा सच्चे अर्थ में युग पुरुष थे। देखो देखो कमला, सुबह हो गई। चलिए हम सुबह का पहला काम यह करें कि इस दिन के लिए संकल्प करें कि मैं किसी से नहीं डरूंगा। ना मैं केवल भगवान से डरूं, बल्कि मैं किसी के प्रति बुरा भाव भी न रखूं, असत्य को सत्य से जीत सकूं और असत्य का विरोध करते हुए मैं सभी कष्टों को सह सकूं। कब तक यूं ही नींद में सपने देखते रहोगी? कुछ लोग सफलता के केवल सपने देखते हैं, जबकि अन्य व्यक्ति जागते हैं और कड़ी मेहनत करते हैं। कमला, डर शरीर का रोग नहीं है, ये आत्मा को बस मारता है। कमला सुनो, क्रूरता का उत्तर क्रूरता से देने का अर्थ है अपने नैतिक बौद्धिक पतन को स्वीकार करना। आँख के बदले आँख पूरे विश्व को अंधा बना देगी। उठो, देखो कितना कुछ है सीखने को। जिए ऐसे जैसे कल मरना हो और सीखे ऐसे जैसे हमेशा जीवित रहना हो। अरे उठो उठो कमला, उठो, जागो, देखो समय निकला जा रहा है।
बजरंग बली की मूर्ति तोड़े जाने के बाद नवादा में सांप्रदायिक झड़प, इंटरनेट सेवा बंद, मिर्जापुर वीएचपी के जुलूस में दो पक्षों में हुआ संघर्ष, दो घायल, सरकार से असहमत होने का मतलब जेल नहीं हो सकता है, एससी ने कहा। वक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार सीमित नहीं, प्रेस की स्वतंत्रता के मामले में भारत 138वें स्थान पर, 2014 के बाद चरमपंथियों के निशाने पर है पत्रकार। क्या भारत में प्रेस की आजादी बिल्कुल खत्म हो जाएगी? क्या भारत में प्रेस की आजादी बिल्कुल खत्म हो जाएगी? क्या भारत में प्रेस की आजादी बिल्कुल खत्म हो जाएगी? क्या भारत में प्रेस की आजादी बिल्कुल खत्म हो जाएगी? नहीं। अरे कमला, तुम अभी तक सोई हुई हो? क्या हुआ, इतने अपसेट क्यों हो? और हाँ, तुम अपनी रिपोर्टिंग ठीक से नहीं कर रही, तुम्हारी कंप्लेन आई है। किसने किया है? और कौन, चीफ एडिटर बोल रही थी कोई भी काम करने से पहले बहुत बहस करती हो, टीआरपी के बारे में तो सोचती ही नहीं बिल्कुल। तो क्या करें, नहीं बताएं? सच और झूठ में क्या फर्क है? जो छापना जरूरी है वो नहीं लिखें? अच्छा, मेरा टाल देना जरा। क्यों, मैंने कल जब तुमसे फेस वॉश मांगा था तुमने दिया? अच्छा रुको। वैसे तुम क्या कह रही थी? अरे हाँ, वो एडिटर मैम, देखो तुम्हें क्या फर्क पड़ता है, अपने काम से काम रखो, पैसों से मतलब रखो, दुनिया भर के सच का ठेका तुम ही ने ले रखा है क्या? इतने मतलबी भी नहीं बन सकते, रोज रोज की बहस से तंग आ गई हूँ। जनता के लिए जनहित में बात ना करें तो क्या करें? झूठ का साथ दें, सच ना छापें? हेलो निरुपमा, एक्चुअली तुम्हें और कमला को गुजरात जाना होगा। ऊपर से ऑर्डर आया है कि आप दोनों को सेवाग्राम की वर्तमान परिस्थिति के ऊपर रिपोर्ट बनानी है। ओके मैम। चलो चलो कमला, जल्दी से तैयार हो जा, मैं निकलना है एक घंटे में। कहाँ? वो हमें गुजरात जाना है, वो एडिटर मैम का फोन आया था, बोल रही थी कि हमें सेवाग्राम आश्रम जाना है रिपोर्ट बनाने के लिए। आज सोचा था चीफ एडिटर से बात करती और पूछती, मोरालिटी नाम की कोई चीज होती है? ऑनेस्ट रहे हमेशा, बिजनेस के बारे में ना सोचे, सच्चाई का साथ दे, मीडिया कोई बिजनेस करने की चीज थोड़ी है। चलो तुम वहाँ, असली एडिटर वहीं मिल जाएंगे, वो है गांधी जी। वहाँ चारों तरफ गांधी जी के संस्कार हैं, विचार हैं और सच्चाई पे चलने का मार्गदर्शन भी है। हाँ सही कहा, हो सकता है फिर से सच्चाई के साथ चलने का आत्मबल भी मिल जाए। बहुत सारे प्रश्न भी हैं मेरे मन में। तो चले वहीं, तुम्हारे सारे प्रश्नों के उत्तर वहीं मिल जाएंगे। पति तपावन सीता
नमस्ते। आप दोनों प्रेस से हैं? जी। हाँ, फोन आया था। चलिए हम आपको पूरा आश्रम दिखाते हैं। चलिए चलिए। आइए आइए, ये है आदि निवास। यहाँ पे गांधी जी अपना लेखन, पतन, कताई, मुलाकातें किया करते थे। सन 1942 की भारत छोड़ो आंदोलन की पहली सभा इसी मकान में हुई थी। तो चले दूसरी जगह? हाँ चलिए चलिए। क्या हुआ, तुम्हें नहीं जाना क्या? आप लोग जाइए, मैं कुछ देर यहाँ रहना चाहती हूँ, गांधी जी को महसूस करना चाहती हूँ, वो यही चारों तरफ है। काश यहाँ केवल आपकी वस्तुएं ना होकर आप स्वयं भी यहाँ होते, मेरे मन की सारी दुविधाएं हल हो जाती। काश आप यहाँ होते बापू, काश। बापू आप यहाँ? बापू आप सच में यहाँ हैं? बापू आप सच में यहाँ हैं? पूछो, क्या पूछना चाहती हो? मन बहुत विचलित है बापू, जिधर नजर घुमाती हूँ हिंसा, घृणा, असहनशीलता ही दिखाई देती है। लोग बढ़ चुके हैं जाति, धर्म, भाषा एवं लिंग के आधार पर। बापू क्या यही है हमारे सपनों का भारत, जिसके लिए इतने लोगों ने हंसते हंसते अपने जान की कुर्बानी दे दी? सवालों के बवंडर मन को झकझोर रहे हैं, क्या आपके पास जवाब है बापू? बापू स्वतंत्र कौन है, अभिव्यक्ति की आजादी क्या है? क्या स्वतंत्रता निरंकुश हो सकती है? समाचार पत्र पढ़कर तो समझना मुश्किल ही हो गया है कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ। स्वतंत्रता सिर्फ अधिकार मात्र नहीं बल्कि ये दायित्व भी है, ये एक जिम्मेदारी है समाज के प्रति, उसमें रहने वाले हर व्यक्ति के प्रति। समाचार पत्रों के अभिव्यक्ति की आजादी की बात करें तो हमें यह देखना होगा कि क्या वे जनता की सोच, उनकी आवश्यकता और समाज की एकता को ध्यान में रखते हुए छापते हैं या नहीं। समाचार पत्र देश की सोच को दर्शाते हैं, अतः ये उनका कर्तव्य बनता है
कि वे निर्भय होकर समाज में फैली सभी बुराइयों को सबके सामने लेकर आए। सामाजिक बदलाव बिना समाचार पत्रों के सार्थक व सृजनात्मक अभिव्यक्ति के बिना कभी संभव नहीं हो सकता। बापू, जब आप सामाजिक बदलाव की बात कर ही रहे हैं तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि सामाजिक बुराइयों को हटाने में आंदोलनों की क्या भूमिका होती है? जनता तो यही सोचती है कि याचिका डरपोक लोग करते हैं, बदलाव तो बस बंदूक हिला सकती है। बहुत सवाल है तुम्हारे मन में। कमला, हिंसा से जो बदलाव आते हैं वे क्षणिक होते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हमारे बदलाव शाश्वत हों तो आंदोलनों को अहिंसा का मार्ग ही अपनाना पड़ेगा। आत्मा की शक्ति बल की शक्ति से बहुत बड़ी होती है। हम एक व्यक्ति को बल से हरा सकते हैं लेकिन पूरे समाज को हम बल से नहीं हरा सकते। जरूरत है हर व्यक्ति के मन में बदलाव की चिंगारी को जलाने की, ताकि हम सभी एकजुट होकर समाज की बुराइयों का अंत कर सकें। एकजुट होकर? परंतु यह कैसे संभव है बापू? धर्म एवं जाति के नाम पर हिंसा तो आम बात है, ऐसे में एकता की बात करना कहां तक तर्कसंगत है? हमें समझना होगा, पूरे समाज को ये बात समझनी होगी। मैं मानता हूं इस देश में जितने व्यक्ति हैं उतने धर्म हैं। धर्म किसी एक समुदाय का नहीं होता। अगर हिंदुओं को लगता है कि ये भारत देश सिर्फ उनका है तो वे भ्रम में जी रहे हैं। भारत किसी एक धर्म का नहीं, भारत उन सभी धर्मों का है जिन्होंने भी इसे अपनाया है, चाहे वह हिंदू हो, पारसी हो या ईसाई। भारत ने कभी भी एक धर्म, एक राष्ट्र, एक सिद्धांत या एक भाषा में विश्वास नहीं किया है। एक भाषा? परंतु बापू, भारतीय आजादी के 75 साल बाद भी अंग्रेजी के मुंह को नहीं त्याग पाए हैं। अपनी भाषा में बात करने वाले अनपढ़ और अंग्रेजी बोलने वाले आज भी भारत में आधुनिक माने जाते हैं। अंग्रेजी मुझे आज भी याद है, बचपन में मुझे किसी विषय से सबसे ज्यादा भय लगता था तो वो थी अंग्रेजी और संस्कृत। इन भाषाओं से मैं हमेशा भागा करता था। भारत में तो कभी एक भाषा सर्वोपरि रहा ही नहीं। अरे भारत के लिए तो कहा जाता है कोश कोश पर बदले पानी और चार कोश पर वाणी। भाषा तो सिर्फ एक माध्यम है लोगों तक अपने विचारों और भावनाओं को पहुंचाने का। ऐसे में किसी एक भाषा का ज्ञान आधुनिकता का परिचायक कैसे हो सकता है? Thank you.
कपला, सच तो यह है कि भारतवासी आज भी पश्चिमीकरण और आधुनिकता के बीच का फर्क समझा ही नहीं। मुझे तो लगता है भारत आज भी स्वतंत्र नहीं हुआ। अगर उसे आजादी मिल भी गई तो भी वह स्वतंत्र नहीं कहलाएगा, क्योंकि वो तब भी जाति, धर्म, भाषा और पश्चिमी सभ्यता की परतंत्रता की बेड़ियों में जकड़ा रहेगा। बापू, मुझे एक प्रश्न पूछना था। बापू, पूछो। भारत आजाद कैसे होगा? आपकी नजरों में स्वराज की क्या परिभाषा है बापू? बापू, ये है मेरी सहेली निरुपमा। अच्छा अच्छा निरुपमा, तो तुम भी इसके साथ हो। स्वराज, स्वराज का अर्थ है अपना राज, एक ऐसी शासन प्रणाली जिसमें हर छोटे से छोटे व्यक्ति के हित को ध्यान में रखकर कार्य किया जाए, जहां हर व्यक्ति अपने अधिकारों का प्रयोग कर सकता है और किसी के अधिकार में बाधक ना बने। स्वराज, स्वराज का सही मतलब है हर व्यक्ति का उत्थान। देश सिर्फ बड़े बड़े मील, कल कारखाने लगवाकर प्रगति नहीं कर सकता। यदि देश में बेरोजगारी, भूखमरी, छुआछूत जैसी गंदी चीजें फैली हो, तो आप अपने आप को प्रगतिशील नहीं कह सकते। देश में, समाज में बदलाव के लिए जरूरी है हर व्यक्ति के मन में एक दूसरे के लिए करुणा हो और इज्जत हो। बैठो बैठो। कल कारखानों के बाजू भारत में इतनी बेरोजगारी नहीं होती। मैं मशीनों के खिलाफ नहीं हूँ, बल्कि उन व्यक्तियों के खिलाफ हूँ जो मशीन और तकनीकी का इस्तेमाल अपनी प्रगति के लिए करते हैं, न कि जन कल्याण के लिए। मेरा हर गांव एक स्वतंत्र गांव हो, जहाँ हर व्यक्ति के पास रोजगार हो, सभी अपनी तरक्की अपने अनुसार करे। गांधी जी। अरे क्या हुआ? पिछले 15 मिनटों से तुम्हें 2-3 बार आवाज लगाई, कोई उत्तर नहीं मिला। तो बैठकर हिंद स्वराज की किताबें सुन रही थी और तुम अचानक से उठकर गांधी जी कर रही हो। हिंद स्वराज, हमारा स्वराज। आज भारत में इस हिंद स्वराज की बहुत जरूरत है। हमेशा गांधी जी को साथ रखना है, उनके विचार लेकर आगे बढ़ना है, एकदम गांधी जी के बताए हुए रास्ते पे। अरे क्या हुआ, तुम ऐसी क्यों बोल रही हो? लगता है तुम अभी भी नींद में हो। नहीं, नींद में तो पहले थी, पर अब बिल्कुल सही रास्ते पर आ गई हूँ। अब मुझे पता है कि लोगों तक सच्चाई कैसे पहुँचानी। चलो चलो, ट्रेन का वक्त हो गया है और वापस जाकर रिपोर्ट भी बनानी है, लोगों की आंखें खोलनी है। आप कमाल हो गांधी जी, कमाल हो आप। साबरमती के संत, तूने कर दिया कमाल, दे दी हमें आजादी,
बिना खड़क बिना ढाल। हमें आजादी बिना खड़क बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल। दे दी हमें आजादी बिना खड़क बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल। आंधी में भी जलती रही गांधी तेरी मशाल, साबरमती के संत तूने। धन्यवाद साथियों अद्भुत और ऊर्जा भर देने वाली प्रस्तुति के लिए। यह महोत्सव आजादी के इतिहास का है, नए संकल्पों के साथ का है, आत्मनिर्भरता के आगाज का है, नए भारत के एहसास का है। फिर उठेगा भारत, फिर विश्व गुरु का मान होगा, फिर बनेंगे हम आत्मनिर्भर, फिर मुट्ठी में आसमान होगा। अब कार्यक्रम के समापन की ओर अग्रसर होते हुए मैं मिस फिजा द्रक्षान, प्राध्यापिका राजनीति विज्ञान विभाग को धन्यवाद ज्ञापन हेतु आमंत्रित करना चाहूंगी। जमाने में मिलते हैं आशिक कई, मगर वतन से खूबसूरत कोई सनम नहीं होता। नोटों में लिपटकर सोने में सिमटकर, नोटों में लिपटकर सोने में सिमटकर मरे हैं कई, मगर तिरंगे से खूबसूरत कोई कफन नहीं होता। पिछले 2 वर्षों से पटना वुमेन्स कॉलेज परिवार इस कोरोना काल की संकट घड़ी में जिस प्रकार भारत की आज़ादी का जश्न मना रहा है, वह न केवल सराहनीय है बल्कि एक गौरवपूर्ण बात है। इसके लिए मैं फिजा दरक्षा, सहायक प्राध्यापिका राजनीति विज्ञान विभाग, अपने पूरे विभाग की ओर से सर्वप्रथम माननीय प्राचार्य महोदया डॉक्टर सिस्टर एम रश्मि एसी को धन्यवाद ज्ञापित करती। सिस्टर, इस कार्यक्रम के संपन्न होने में आप हमारी प्रेरणा की प्रथम स्रोत रही हैं, आपका तहे दिल से शुक्रिया। साथ ही धन्यवाद देना चाहूंगी हमारी उप प्राचार्य महोदया सिस्टर एम तनीचा एसी को, जिन्होंने इस कार्यक्रम को सफल बनाने में अतुलनीय योगदान दिया है। सिस्टर, आपको मैं दिल से आभार व्यक्त करती हूँ। अब मैं आभार व्यक्त करना चाहूंगी हमारी राजनीति विज्ञान विभाग की विभागाध्यक्ष डॉक्टर विनीता प्रियदर्शी को, जिनके कठिन परिश्रम ने इस कार्यक्रम को सफल बनाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। मैम, आपके प्रयास एवं कर्मनिष्ठा के बिना यह कार्यक्रम संभव नहीं हो पाता। कार्यक्रम सफलतापूर्वक आयोजित करने के पीछे एक जटिल प्रयास एवं मेहनत की जरूरत होती है, जिसको हमारी कॉलेज की सांस्कृतिक संयोजकों ने बखूबी निभाया है। इसके लिए मैं सांस्कृतिक संयोजक मिस एनाक्षी देव विश्वास एवं मिस समीक्षा सिन्हा, समाज शास्त्र की सहायक प्राध्यापिका को धन्यवाद करती हूँ। आपके अथक प्रयास के बिना यह कार्यक्रम अपनी पूर्णता को प्राप्त नहीं कर पाता। वाकई में हमारे कॉलेज की छात्राओं ने अपनी अद्भुत प्रस्तुति से सबका मन मोह लिया है। इसके बाद मैं धन्यवाद करना चाहूँगी हमारे कॉलेज के विद्यार्थी परिषद को, जिन्होंने हर बार की तरह इस बार भी बड़ी ही कुशलतापूर्वक अपनी जिम्मेदारियों को निभाया है। रचनात्मक विचार सामने रखने से लेकर प्रतिभागियों की सूची तैयार करने तक एवं सांस्कृतिक संयोजकों के अनुसार पूरे कार्यक्रम को सूचीबद्ध तरीके से पूर्ण कराने में उनका बहुत बड़ा योगदान है। इस वर्चुअल कार्यक्रम को सम्पन्न बनाने में आस्था वर्मा, शिवानी कश्यप, गजाला शबक एवं सृष्टि जायसवाल ने जो तकनीकी सहायता प्रदान की है, उसके लिए उनका हृदय से आभार। अब मैं तमाम दर्शकगण को दिल से शुक्रिया करना चाहूंगी। आपकी मौजूदगी ही हमारे कार्यक्रम की सफलता का मयार है। आप सबको स्वतंत्रता दिवस की अनेकों अनेक बधाई। हम यह प्रण लेते हैं कि भारत वर्ष को और प्रगतिशील बनाएंगे एवं स्वतंत्रता की मनोवृत्ति को सदा जिंदा रखेंगे। अंत में मैं पूरे राजनीति विज्ञान विभाग की ओर से हमें स्वाधीनता दिलाने वाले स्वतंत्रता सेनानियों को नमन करती हूँ। धन्यवाद। जय।
आजा आजा जिंद शामी आने के तले है, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले है। आजादी की कभी शाम नहीं होने देंगे, शहीदों की कुर्बानी बदनाम नहीं होने देंगे। बची हो जो एक बूंद भी लहू की, बची हो जो एक बूंद भी लहू की। भारत माँ का आंचल नीलाम नहीं होने देंगे, भारत माँ का आंचल नीलाम नहीं होने देंगे। इन्हीं शब्दों के साथ हम बढ़ते हैं इस कार्यक्रम के समापन की ओर। अतः मैं आप सभी से अनुरोध करती हूँ, कृपया राष्ट्रगान के लिए खड़े। जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।